यो एवरीवन, दिस इज़ इरफान एंड वेलकम टू माय कंट्री माय राइड। तो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है माय कंट्री माय राइड के एक और व्लॉग में। तो आज माय कंट्री माय राइड आपके लिए ऑटो वेस्ट एम्पिरियो के स्टॉक की वो वाली गाड़ी लेके आया है जो काफ़ी दिनों से डिमांडेड थी। हमेशा जब भी हमने ABE की वीडियो डाली तो आपने कहा कि आप वो गाड़ी कब लेके आओगे, क्योंकि आप लोग जानते थे कि ऑटो वेस्ट एम्पिरियो के स्टॉक में वो गाड़ी खड़ी हुई है। तो हमारे साथ हैं फ्रॉम ऑटो वेस्ट एम्पिरियो साहिब। कैसे हो? बहुत बढ़िया। सबको एक बार हाई कर दो। हेलो गाइस। जब से आपको पता ही है, जब से स्टॉक में आई हुई है, हर कोई चाह रहा था कि भैया कब लाओगे। मेरे को इंस्टाग्राम हैंडल पे मेरे को पर्सनली मैसेज आ रहे थे, भाई कब आएगी कैरेरा। मतलब इंस्टाग्राम क्या, मेल क्या, कमेंट बॉक्स क्या, हर जगह इस गाड़ी की चर्चा टॉप पे थी। लेकिन हमने इससे पहले मस्टैंग को आपको दिखा दिया, लेकिन ये उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी दोस्तों, या नहीं? इमेजिन करते हैं मस्टैंग 20 है तो कैरेरा 5 है। इतनी रेयर है ये गाड़ी। अच्छा जी। भाई 20 और 5 का जो फ़र्क है वो तो हम साहिब से जानेंगे, लेकिन सबसे पहले जानेंगे कि दिल्ली में क्या, इंडिया में ही ये पीस बहुत रेयर हैं। बहुत रेयर है, कैरेरा एस बहुत रेयर है। क्या हम जान सकते हैं कि ये कौन सा बेसिकली नाम, इस गाड़ी का पूरा नाम क्या है? पोर्शा 911 कैरेरा एस है। ओके। इसको 911 क्यों कहते हैं इसको भी बता देता हूँ। इस गाड़ी का नाम कैरेरा एस है। ओके। एस इसके वेरिएंट का नाम है, कैरेरा इस गाड़ी का नाम है और कंपनी का नाम पोर्शा है ही। 911 इसके इंजन को कहते हैं। ओके। आपने सुना होगा बॉक्सटर आती है एक 718। बॉक्सटर, बिल्कुल ठीक। 718 इंजन का नाम होता है, 911 इंजन का नाम होता है। 911 सबसे टॉप इंजन है। टॉप इंजन है। वैसे ये जो गाड़ी जहाँ की है वो वाली लैंग्वेज का मन में आता है, आमी तुम की बालूवाची हैं, वेस्ट बंगाल। आप हम जानते हैं ऑटो वेस्ट एम्पिरियो पे हमेशा की तरह पैन इंडिया सर्विस के साथ साथ पैन इंडिया स्टेट्स की गाड़ियां भी अवेलेबल होती हैं। अब इसका आप एक बार वॉक अराउंड देखो तो आपको आइडिया होगा कि गाड़ी चारों तरफ से दिखने में कैसे, बहुत ही छोटी क्यूट ब्यूटी है। बहुत ज़्यादा डायनेमिक कार है। आप पीछे देखो, इससे स्पॉइलर है, इलेक्ट्रॉनिक स्पॉइलर है। हाँ जी। कुछ स्पीड पे 60 से 70 की स्पीड पे अपने आप ऊपर हो जाता है ये। अगर वैसे करना चाहें बिना स्पीड के? अभी हमने करा हुआ है। ओके। ऑन ही होगा। मतलब इसका फ़ायदा वैसे क्या होता होगा? वैसे स्पीड जैसे होती है ना, स्टेबिलिटी के लिए होता है, हर स्पोर्ट्स कार में होता है। हर स्पोर्ट्स कार में होता है। अच्छा, ये तो मसल कार नहीं है ना? नहीं, ये मसल है, स्पोर्ट्स है ये तो। ये प्रॉपर स्पोर्ट्स कार है भाई, ये है प्रॉपर स्पोर्ट्स कार। अब पीछे से अगर आप देखोगे तो इसके अंदर चार तो एग्जॉस्ट दिखते हैं। इसकी आवाज़ सुना देना। ये स्टॉक एग्जॉस्ट है बट बहुत ब्रिलियंट एग्जॉस्ट है इसके। इसका जो इंजन है, हाँ, 3.8 लीटर इंजन है। BHP जो प्रोड्यूस करता है 444 BHP। 444 444। यस। अच्छा जी, ये तो मस्टैंग से ज़्यादा नहीं होगी? मस्टैंग से ज़्यादा है। 6 सिलेंडर कार है, 6 सिलेंडर ट्विन टर्बो इंजन है इस गाड़ी में। भाई इसके जो ये सब स्टॉक है ना? सब स्टॉक है, मतलब कुछ भी नहीं छेड़ा हुआ। कुछ भी नहीं छेड़ा हुआ। इतने अमेजिंग रिम है ना इसके कि देख के ना दिल आ जाता है। और इसके अलॉय व्हील्स में भी एक स्पेशलिटी है। क्या? आप इसकी विड्थ देखो, 305। हाँ। टायर विड्थ, टायर वॉल 30 एंड 20 इंचेस। 20 इंच आगे जो होगा वो होगा आई थिंक 295, 25 और 20। लेट्स सी दैट। देखते हैं आगे। अभी मैं इसका स्टीयरिंग को सीधा ही कर देता हूँ। अब आप देखो भाई, इसमें जो विड्थ है वो 245 है। हाँ। और जो टायर वॉल है 35 है और 20 इंचेस अलॉय है। इसका मतलब ये स्टैगर्ड अलॉय है। स्टैगर्ड अलॉयज है। पीछे वाइड है, हाँ। आगे कम वाइड। इसका बेनिफिट क्या है? गाड़ी की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। जैसे ही हम इसको भगाते हैं, जैसे हम इसकी स्पीड रेस करते हैं तो गाड़ी बिल्कुल स्टेबल रहती है।
मस्टैंग को पीछे छोड़ेगी ये? जो मस्टैंग का 0 to 100 है वो है 4.7 4.8। ओके, जो इसका 0 to 100 है वो है 3.7। क्या बात कर रहे हो? 1 सेकंड का फर्क है। सिर्फ 1 सेकंड का फ़र्क है। अभी गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है। अभी गाड़ी प्योर पेट्रोल इंजन है। स्पोर्ट्स कार पेट्रोल में ही आती हैं। स्टॉक एग्जॉस्ट हैं। अभी आप कितनी साउंड आ रही है आई डोंट नो, बट अब साहिब थोड़ा सा इसको पुश करेंगे और देखते हैं कि क्या इसके स्टॉक साउंड आता है। माय गॉड भाई साहब, टॉक एग्जॉस्ट भी इतने ज़्यादा लाउड हो जाते हैं कभी कभी कि समझ नहीं आता स्पोर्ट्स कार में। तो अगर वैसे अभी ये तो स्टॉक है, ये तो स्टॉक भी इतनी तेज़ है, इसमें कुछ लग गए जरूरत ही नहीं है। नहीं, इसमें अगर ज़रूरत अगर पैदा कर दी तो ये तो बहुत लाउड हो जाएगी। भाई जरूरत ही नहीं है, हैं? जरूरत ही नहीं। बट फिर भी अगर इसमें मैं बहुत लाउड हो जाएगा, हैं? बहुत लाउड हो जाएगा। एक्सट्रीम लेवल पे लाउड है भाई ये जो 911 है ये 7th जनरेशन है। 7वीं। यस, जब जो नई 911 आई थी वो आई थी 1963 में। अब ये देखो, इस गाड़ी की एक एक चीज़ आज हम पूरी अच्छी तरीके से एक्सप्लोर करेंगे। एक एक चीज़ आप बारीकी से देखें। येलो कलर में जो इसका इंजन है साहिब वो तो बैक साइड पे होगा ना? यस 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 यस, क्योंकि फ्रंट में तो फ्रंट तो बूट है। ठीक है, ये सारा पूरा इंजन पार्ट है। इंजन स्पेसिफिकेशन एक बार साहिब बता देंगे कितने लीटर का है? 3.8 V6 इंजन है। ओके, जो कि प्रोड्यूस करता है 444 bhp। लाइट से देखो, एवरेज की बात कर सकते हैं क्या वैसे हम? स्पेशलिटी ये लाइट। वैसे हम एवरेज की बात कर सकते हैं क्या? एवरेज जो कंपनी बताती है वो बताती है 8.1 किलोमीटर लीटर इसकी पर लीटर, पर जो आती होगी वो आती है 4-5 बता दी। लाइटों के बारे में आप कुछ कह रहे थे? ये स्पेशल लाइट्स हैं। इस शेप के बाद ये स्पेशल लाइट्स आई थी, ये न्यू शेप है। आओ फिर आगे से भी चेक करते हैं इसकी जो शेप। फ्यूल टैंक ये देखो, अब आप आगे से देखो यार कितनी सुंदर लगती है भाई। ऐसा लगता है NFS गेम है और अपनी गाड़ी पिक करके लेके आए हैं आज हम और मज़ेदार है या नहीं भाई? यस, नीड फॉर स्पीड माय कंट्री माय राइड। सही है, सही है। आई नीड फॉर स्पीड। लाइटों के बारे में कुछ समझाओ। ये लाइट्स हैं। हाँ जी, ये पोर्शा के इंटेलिजेंट लाइटिंग्स है। ओके, ये इस शेप में आई थी ये लाइट। एक बार जला के देखें इसे। अभी देखते हैं इन्हें जला के, और देखना ये जो प्रोजेक्टर है ना किस तरीके से मूव करेंगे। जैसे कोई रियल आई होती है ना, जैसे रियल आई मूव करती हैं बिल्कुल सेम एज इट इज़ उसी तरीके। देखो किस तरीके से मूव हो रही है। इसको कभी इंटेलिजेंट लाइटिंग्स कहते हैं कि अपने हिसाब से ये एडजस्ट कर रहा था अपने आप। अमेजिंग यार, बहुत अमेजिंग है यार। कलर ने तो दिल खुश कर दिया। सारे पैसे पॉर्श के हो जाएंगे एक बार ये खोल लें। इसको कहते हैं स्पीड येलो। स्पीड येलो, प्लीज़ ओपन द। अब लोग सोचते हैं, काफ़ी सारे भाई हैं, जब मुझे भी इतनी नॉलेज नहीं थी गाड़ियों के बारे में तो मैं भी सोचता था कि शायद यही एक ऐसी जगह जहाँ पे इंजन होते हैं, लेकिन नहीं। स्पोर्ट्स कार में यहाँ पे इंजन नहीं होते, पीछे होते हैं, और यहाँ पे आपको मिलता है स्पेस। हमारे बैग भी बड़े हैं, एक डिसेंट आपको स्पेस मिल जाता है। जैसे कि आप 183 184 जैसे कि अभी हमने 3 बैग रखे हुए तो आराम से आ गए हैं। साथ में बॉडी कवर भी रखा हुआ है गाड़ी का। उसके साथ यार ये क्या है? वो वाइपर्स के लिए जो वॉशर होता है ना, हाँ जी, उसमें पानी डालने के लिए। बहुत ज़बरदस्त यार। तो ये तो फिर लाइटों के वॉशर तो फिर ये भी होंगे। यस यस, हैं? कितना अमेजिंग है यार, मज़ा आ रहा है। इसे जो चलाने का जो फील है ना दोस्तों, वो एक नंबर है। कि मतलब जब आप चलाओगे इसे तो आपको पता लगेगा कि क्या ब्यूटी है। इसमें भी एक खासियत है भाई। मतलब मैं इतनी स्पेशलिटीज की बता रहा हूँ, इसकी ड्राइव में भी एक स्पेशल चीज़ है। क्या? इस कार में स्पोर्ट्स क्रोनो पैकेज है। उससे फ़र्क क्या पड़ता है? पोर्शा डिज़ाइन करता है चेसी अपने आप, उस चेसी से और बॉडी से एक स्पोर्ट क्रोनो पैकेज अपडेट होता है इसमें। ओके, उसमें एक बटन ऐड होता है, उससे इसकी परफॉर्मेंस और बढ़ जाती है। बढ़ जाती है। जैसे इसमें आता है नॉर्मल, इको, कंफर्ट एंड स्पोर्ट्स एंड इंडिविजुअल। स्पोर्ट्स क्रोनो पैकेज में स्पोर्ट्स प्लस का भी एक बटन मिल जाता है। अब वही बात, स्पोर्ट्स कार है ये, 2 डोर है। अब आप सोचोगे कितने बंदे बैठेंगे, इसमें भी 4 ही, लेकिन अब बिठाने वाले होने चाहिए, क्योंकि हम भी आज 3 बैठ के आए हैं इसके अंदर। बेबी सीट्स है पीछे। अभी वो भी चेक करेंगे। जैसे मस्टैंग में काफ़ी लोगों ने हमें अप्रिशिएट किया कि जब मैंने पीछे की पूरी स्पेसिंग बताई, तो आज दोबारा से साहिब के साथ वही चीज़ हम करेंगे। तो चलिए फिर एक बार अंदर की आपको शक्ल तो आपको दिखाएंगे, अंदर स्पेस भी बताएंगे, लेकिन साहिब ने कहा एक बार इंजन देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ से तो दिख नहीं रहा है भाई। अब ये बंद हो जाएगा, अब आप देखना। अब ये देखिए बंद हो गया। इंजन देखिए आप, ये देखिए 3.8 करेरा। यहाँ पे आप यार, ये बहुत क्यूट है, हैं? बहुत क्यूट है। क्यूटेस्ट इंजन एवर।
सीन ऑन यूट्यूब भाई। ये तो यही वाला सीन हो गया। ये देखो बंद कर दिया अपना, ये अपने लॉक हो गई है। अब ज़रा अंदर आ जाओ। अब ये सीट आगे हो रही है, अब मैं अंदर बैठता हूँ। अब इसके अंदर भी पीछे सीट्स है। अब साइड प्लीज़ यार, मस्टैंग से थोड़ा सा भिज जाऊँगा मैं, लेकिन एडजस्ट में हो जाऊँगा क्योंकि अभी एक राइड मार के तो आए हैं। भाई थोड़ी आगे करोगे? तो भाई पीछे थोड़ा सा टाइट है मामला, लेकिन बच्चों के लिए ठीक है, बट एडल्ट्स के लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा। जैसे अगर आप इमरजेंसी के लिए चाह रहे हैं तो यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ पीछे वाली सीट ये अगर मैं मस्टैंग से कंपेयर करूं तो बच्चों के लिए ही ठीक है। तो अब बैठता हूं इस गाड़ी के स्टीयरिंग पे और जानता हूं कि क्या क्या फ़ीचर है इस गाड़ी के अंदर, और आपको बताता हूं फिर साहिब के साथ। ओके दोस्तों, तो अब ज़रा करेरा की ज़रा ड्राइव पे जा रहे हैं। साहिब ड्राइव कर रहा है, तो अभी हम ज़रा लोकल एरिया में घूम रहे हैं ताकि जो इसके जो रिएक्शंस हैं वो आने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और बाकी ऑल दो मैं साहिब से थोड़ी सी डिटेल जानने की कोशिश करता हूँ कि गाड़ी के अंदर अपने को वैसे क्या क्या मिल जाता है। अभी जैसे हम ड्राइव कर रहे हैं तो इसमें 10.1 इंचेस की स्क्रीन है। ओके, ये सब टच स्क्रीन है। ओके, अगर मैं इसके स्टीयरिंग पे आता हूँ ना, हाँ जी, तो यहाँ पे PDK लिखा हुआ है। ओके, ये PDK मतलब पोर्श ड्यूल क्लच। जर्मन लैंग्वेज में इसको कुछ और कहते हैं, इंग्लिश में इसको कहते हैं पोर्श ड्यूल क्लच। ओके। इसका बेनिफिट क्या है? ये 2012 में, ये 7th जनरेशन है, 2012 में ये शेप आई थी। इस शेप में PDK गियर बॉक्स आ गया था। इसमें 7 स्पीडट्रॉनिक गियर होते हैं। ठीक है। हाँ, क्या फ़ायदा है इसका? इसका फ़ायदा है गियर जो चेंज होते हैं ना, इसमें ट्रांसमिशन जो चेंज होता है जी, वो बहुत फास्ट होता है, उससे स्पीड में फ़र्क आता है। अब ये देखो, अब हम थोड़ा सा इससे बाहर लेके आ गए। अब देखो इसके अंदर वैसे ये स्पोर्ट्स कार है, बट स्टिल इट हैज़ सनरूफ। इसमें जो सनरूफ है उसको कहते हैं मेटालिक सनरूफ, मतलब ग्लास नहीं है। ग्लास नहीं है। अगर आप ऊपर से देखोगे तो ऐसा किसी को लगेगा ही नहीं कि इस गाड़ी में सनरूफ है। अब ये रिएक्शंस देखना कि मतलब लोगों की जो आंखें हैं वो इस गाड़ी पे एकदम से आ जाती हैं। पूरी गाड़ी अब देखो थोड़ी सी पुश हो रही है। अभी आप देखना, कोशिश कर रहा हूँ मैं लोगों के रिएक्शन कैप्चर करने की। अभी मैंने कैमरे को बिल्कुल इसी एंगल में रखा हुआ है जहाँ से रिएक्शन आ जाए इसके। 0 to 100 है, कितना तक जाती है? 3.7 सेकंड्स। 3.76। अब ये देखो आप पूरे देखो, देख रहे हो ऑल रिएक्शंस। अब ये सारे जितने भी लोग हैं वो सब सिर्फ इस गाड़ी को ही देखेंगे। अभी देखिए हल्के हल्के रिएक्शन हम लेने की कोशिश करते हैं। मतलब धीरे धीरे अगर ये गाड़ी को चलती है तो ये एकदम से आई कैचिंग है यार। स्पेशली एक तो पॉर्श, और अब ये देखो गाड़ी में भैया बैठे हैं, ये देखो वो भी देख रहे हैं बार बार। और पीछे कितनी सारी जनता बैठी है, वो सारी जनता देख रही है। आई कैचिंग तो बहुत है, बहुत बहुत बहुत। एक तो इसका कलर ऐसा ना, आई रियली लाइक रेड और येलो। इसके अंदर काफ़ी सारे कलर और भी आते होंगे, बट ये येलो इज़ द बेस्ट यार। येलो इज़ द बेस्ट। येलो जो भी कलर होगा ना 911 में, स्पेशलिटी ये है, हाँ। जो उनसे कलर की गाड़ी लोगे उस कलर की होगी। अच्छा की अच्छा, ये भी अच्छा है वैसे। अभी मैं आपको की भी दिखाऊंगा, गाड़ी हम कहीं रोकेंगे। अभी की भी दिखाएंगे आपको, बट अभी आप ज़रा एंजॉय करो। सारा जो कंट्रोल है मीडिया का एक बार समझा देते हैं आपको। अब यहाँ पे सब टच स्क्रीन है। इसमें ब्लूटूथ ऑडियो वगैरह, टेलीफोनी वगैरह नॉर्मल है। इसमें वेंटिलेटेड सीट्स भी हैं, हीटेड प्लस AC सीट्स। इसमें स्पोर्ट्स क्रोनो पैकेज है जो मैंने बार आपको बताया था। हाँ जी। और बाकी जो सनरूफ के जो कंट्रोल हैं वो एक्चुअली इसके यहाँ से होते हैं, नॉट रैदर देन हियर। हाँ जी, इसके यूनिक है थोड़ा सा यूनिक है, मेरे लिए भी काफ़ी। आप याद देखो स्पोर्ट्स प्लस जो मैंने बात करी थी, स्पोर्ट्स क्रोनो पैकेज। हाँ जी, इसका स्पोर्ट्स प्लस पे करते ही आप इमेजिन भी नहीं कर सकते गाड़ी भागेगी या मतलब सच में पागल हो जाएगी। अब इसके अंदर पैडल शिफ्ट देखो आप, कितनी क्यूट पैडल शिफ्ट है इसके। मतलब हर तरह से ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करें तो कैसी है? ग्राउंड क्लियरेंस जो इसकी है वो आई थिंक है 109 mm। ठीक है, मस्टैंग कितनी है? मस्टैंग से कम है। ये गाड़ी स्पेशली जो गाड़ी चलती है वो चलती है स्पीड ट्रैक्स वगैरह पे, बहुत बढ़िया, रेस ट्रैक्स वगैरह पे। मतलब नॉर्मली ये रोज़ चलाने वाली गाड़ी में से है। अब जरा इसे साइड में रोकते हैं और ज़रा इसकी की देखते हैं जो ये की बता रहे हैं साइड। अब ये देखो मैं थोड़ा सा फोकस करने की कोशिश करता हूँ। सो दिस इज़ द की, बिकॉज द कार इज़ येलो, दैट इज़ वाई इसकी। और शक ये बहुत यूनिक चीज़ है कि चाबी भी गाड़ी लगती है यार, सच में ये तो बिल्कुल ही, अगर आप देखना चाहो तो ये देखो आप। ओके दोस्तों, ज़रा सीट बेल्ट लगा लें, जरा चलने के लिए तैयारी करें। सीट बेल्ट लगा लेते हैं भाई ज़रा, अब ज़रा भाई ज़रा हमारी गाड़ी अब इरफान भैया के पास और इरफान भैया का कैमरा हमारे पास। ये भी सही है वैसे। अब देखते हैं ज़रा इसकी जो पावर है
जैसे अगर हम एक बार सब्सक्राइबर्स को अगर दिखाएं कि जो स्पोर्ट्स प्लस की आप बात करते हो, स्पोर्ट्स और स्पोर्ट्स प्लस में कितना फ़र्क आएगा गाड़ी में, आप चला के देख लो। अभी देखो, अभी ये पी पे है, अब हमने कर लिया इसे डी पे। अभी गाड़ी बिल्कुल चलने के लिए बिल्कुल रेडी है। ज़्यादा नहीं खींचेंगे क्योंकि ट्रैफिक बहुत है, लेकिन जितना भी खींच सकते हैं। अब जैसे ये देखिए, ओए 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 ओए, ज़बरदस्त यार साहिब, मज़ा आ रहा है इसकी ड्राइव में, बहुत मज़ा आ रहा है। साहिब ने जैसा बताया था, वैसे इसकी ड्राइव मुझे मस्टैंग से बहुत स्मूथ लग रही है, पता नहीं क्यों, ऐसा क्यों। पहले ही मैंने बताया था भाई, वो मसल कार है, वो थोड़ी हैवी कार है। हाँ, ये स्पोर्ट्स कार है। लेकिन यार नहीं, इसकी ड्राइव बहुत पानी है भाई, बहुत मक्खन चल रही है। प्राइस का भी तो फर्क है भाई। हाँ, प्राइस का वो तो फिर बट ऑटो बेस्ट इंपीरियल लग्जरी को नेसेसिटी करके दिखाता है। करके दिखाओगे। जिस प्राइस रेंज में गाड़ी है ना भाई, हाँ, बहुत ही नॉमिनल प्राइस है, मतलब नई के हिसाब से। नहीं के हिसाब से। अब ये देखो, ओए ओए ओए, क्या पंच आता है यार गाड़ी का। अगर आप फ्रंट में अगर देखें, साहिब आपको दिखाएं रोड पे, तो रोड अपीयरेंस पे भी आपको पता लगेगा। आज का डायरेक्टर मैं, होस्ट मैं, आज का होस्ट भाई है। हम दोनों आए हैं क्योंकि इस गाड़ी में मिस्टर व्यास तो आ नहीं सकते थे भाई पीछे। आना चाह रहे थे बट वो फंस रहे थे बेचारे। भाई जो क्लॉक है ना बीच में, हाँ जी, बहुत ही एलिगेंट और बहुत ही सुंदर है। तो भाई बहुत मज़ा आ रहा है इसकी ड्राइविंग में, बहुत ही अमेजिंग गाड़ी है। तो सारी चीज़ें हमने आपको इसकी बता दी हैं, तो अब मोटी मोटी बात करेंगे इसकी जो डिटेल है। तो अब मैं उतरूँगा इस गाड़ी से, शोरूम पे लेके चलता हूँ और आपको साहिब के साथ इसकी पूरी डिटेल डिस्क्लोज करते हैं कि क्या डिटेल रहने वाली है इस गाड़ी की और कितने ही पैसों में आती है गाड़ी। ओके दोस्तों, अब पोर्श की ड्राइव लेके आ चुके हैं, तो अब जो कंक्लूजन है वो ये है कि इस गाड़ी की क्या डिटेल रहने वाली है। तो साहिब, बहुत इंटरेस्टिंग डिटेल रही, बहुत इंटरेस्टिंग ड्राइव रही। अब ये बताओ कि नई कितने की आती है और कितने की अवेलेबल है? 2.25 CR की आती है नई। 2.25 CR। माय गॉड, CR की गाड़ी है। तो क्या आज लैक्स की बात होगी? लैक्स की बात। तो इसकी पूरी डिटेल बता दो। 2012 मॉडल है, 12 मॉडल है, सिंगल ओनर कार है, ठीक है, 20,000 ड्रिवन है गाड़ी। ठीक है। ठीक है। प्राइस बताओ, प्राइस की गेम है। 75 लाख। 75 लाख डील करो। और वो 75 भी नेगोशिएबल। नेगोशिएबल। तो भाई 75 की इसकी डील है ABE पे। तो अगर आप इस गाड़ी में इंटरेस्टेड हैं या कोई भी लग्जरी गाड़ी की इंक्वायरी करना चाहते हैं, तो आपको नंबर डायल करना है 8885 डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है। तो इसी के साथ माई कंट्री मैराइड मिलेगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस गाड़ी की कैसी लगी आपको डिटेल। टिल द टाइम, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई कंट्री मैराइड। सी ऑफ, बाय बाय फ्रॉम ऑटो बेस्ट इंपीरियो। और साहिब एक बार बाय ज़रूर, 5 years। बाय बाय। So now I gotta say goodbye.